हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। तो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का जो टाइपिंग का टेस्ट है, जिसको लेके काफ़ी कन्फ्यूज़न थी, गाइडलाइंस को लेके भी और कुछ मेरे वीडियो को लेके भी काफ़ी कन्फ्यूज़न थी, बच्चों को काफ़ी डाउट्स थे। तो मैंने जो वीडियो बनाया था लास्ट, उसमें जो है जो गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली बनाया था और लास्ट पैटर्न के अकॉर्डिंगली बनाया था। लेकिन अब आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कल जो है एक टाइपिंग हो चुकी है 15 मार्च को 2 शिफ्ट में। तो इसमें जो है जो भी इसमें हुआ, मैंने काफ़ी स्टूडेंट्स के साथ हमने डिस्कस किया और उसमें क्या अलाउड है क्या अलाउड नहीं है वो सारा आज मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। तो इस वीडियो के बाद जो अब आपके पास एक हफ्ता बचा है, आप आराम से इसके अकॉर्डिंगली जो है प्रैक्टिस करो। तो सबसे पहले फॉन्ट को लेके, जो फॉन्ट है वो 12 साइज का है। सेकेंड पॉइंट, कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, जैसे 2016 में 17 में सॉफ्टवेयर था, MS वर्ड के ऊपर टाइपिंग करवा रहे हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कीबोर्ड जो है HP, डेल कोई भी आपको आ सकता है। हाँ, कुछ कीबोर्ड में एरर हैं या कोई जो उसकी जो की है अगर उसमें टूटी हुई है या कुछ है, तो आपको टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले उनको बताना पड़ेगा, रिप्लेस करानी पड़ेगी। अगर एक बार टाइपिंग स्टार्ट होगी और कोई कीबोर्ड में कोई मिस्टेक है या कोई मतलब उसमें आपको लगता है टूटी हुई है, तो आप बाद में उनको नहीं कह पाओगे कि सर ये मेरी जो है ये एक पर्टिकुलर की जो है ये मिस कर रही है, तो आप इसको चेंज कर दो। वो बाद में चेंज नहीं कर रहे हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपने की जाते ही सबसे पहले अपना जो कीबोर्ड है उसकी सारी की जो है फंक्शन कर रही है, काम कर रही है, ये प्रॉपर चेक करना है। उसके बाद बैक स्पेस अलाउड है, जितनी मर्जी बार आप कहीं भी। पहले ये डाउट था लास्ट टाइम जब ये था कि एक स्पेस दे दिया, स्पेस के बाद आप बैक स्पेस यूज नहीं कर सकते। आप जैसे मर्जी जो है, आपको वो 10 मिनट दे देंगे, 10 मिनट में आपने जो करना है करते रहो। आप जितनी मर्जी बैक स्पेस अलाउड कर सकते हो। टाइमर जो है वो पीसी के ऊपर जो है ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। आपको जैसे ही पेज मिलेगा, आप 10 मिनट जो है वहां पर स्टार्ट हो जाएंगे। माउस अलाउड है। अगर आपको लगता है आई एम गोइंग टू मार्केट, एक मैंने लाइन लिखी, अब मैंने गोइंग, उसके बाद मैं तीसरी लाइन में चला गया, उसके बाद मेरे को दिखा कि गोइंग जो है वो मेरे को गलत टाइप हो गया है, तो आप जो है वो माउस से उसको पीछे ले जा सकते हो। ऑटो करेक्ट जो है, कल गलती से उन्होंने पहले शिफ्ट में तो ऑन कर दिया था, लेकिन बाद वाली शिफ्ट में ऑटो करेक्ट जो है वो ऑफ कर दिया। मींस जैसे MS वर्ड में होता है कि नीचे जो है वो रेड लाइन आ जाती है जब आप कुछ गलत टाइप करते हो, वो नहीं आएगी। अब ऑटो करेक्ट जो है वो ऑफ कर दिया है। आई एम गोइंग टू मार्केट, जैसे मान लीजिए एक लाइन लिखी है आपने, तो इसमें जो है डॉट के बाद आपने जब भी नई लाइन स्टार्ट करनी है, जब भी आपने नई लाइन स्टार्ट करनी है, डॉट के बाद आपने 2 स्पेस देने हैं और बाकी जितने भी हैं जैसे कॉमा है उसके बाद सिंगल स्पेस देना है। ये एक कंफ्यूजन है। डॉट के बाद जब भी आपने नई लाइन स्टार्ट करनी है, आपने 2 स्पेस देने हैं। और सिंगल पैराग्राफ है, आपको कोई टैब वगैरह ये एंटर करके नए पैराग्राफ पे जाने की जरूरत नहीं है। एक लाइन वाइज ही होगा, कंटिन्यूशन में होगा, सिंगल पैराग्राफ है। और एक कंफ्यूजन ये हो रही है कि कई बच्चों को कि मान लीजिए ये आ गया, ये वाले 2 कॉमाज आ गए, डॉट आया, डॉट के बाद आपने कॉमा दबाया, तो क्या अब आपको सिंगल दबाना है या डबल दबाना है? तो ये डॉट के बाद जब आपने ये 2 कॉमा लगाए, उसके बाद डबल स्पेस देनी है, आपने 2 बार जो है दबाना है इसको। तो आपने, तो इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप जो है वीडियो जो है दोबारा से पॉज करके देख सकते हो, और उसके बाद भी कोई डाउट है तो एक बार फिर कमेंट में जो है पूछ सकते हो। जितना मेरे को पता चला था स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंगली, मैंने उतना आपको आज अच्छे से बता दिया है। आई होप कि आपका कोई भी डाउट अब नहीं रहेगा। सो ऑल द बेस्ट, बेस्ट ऑफ लक। पंजाब यूनिवर्सिटी में जो है कंप्यूटर डिपार्टमेंट में ये टाइपिंग हो रही है। सो इस चीज का फिर ध्यान रखना है कि कीबोर्ड आपने अपना प्रॉपर जाते ही चेक कर लेना है कि उसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है, कोई एरर तो नहीं है, उसमें कीबोर्ड में कोई टैब जो है या कोई की जो है आपकी खराब तो नहीं है। थैंक यू वेरी मच।